सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए सबसे पहले। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब हमें छींक आती है तो आंखें अपने आप ही बंद हो जाती हैं, पर ऐसा क्यों होता है? आपको इसका रीजन पता है? अगर नहीं पता है तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि छींक आने पर हम लोगों की आंखें ऑटोमेटिक क्यों बंद हो जाती हैं। तो दोस्तों, आंख खोलकर छींकना बहुत ही हार्ड है, बहुत ही कठिन है, या तो यूँ कह सकते हैं कि ये इम्पॉसिबल है या नामुमकिन है। लेकिन दोस्तों, दरअसल जब हमारी नाक में कोई धूल का बड़ा पार्टिकल यानी कोई धूल का बड़ा कण फंस जाता है उसमें हमारी नाकों में, तो हमारा दिमाग हमारे फेफड़ों को उसे बाहर निकालने के लिए संदेश देता है, यानी हमारे फेफड़ों को मैसेज देता है, और उसी को बाहर निकालने के लिए हमारे फेफड़ों को अधिक हवा बाहर फेंकनी पड़ती है। और आपको ये भी पता होगा कि हमारे पूरे बॉडी में बहुत ही सारे नर्व हैं और वो नर्व सिस्टम एक बन जाता है, तो हमारे बॉडी में बहुत ही सारे नर्व काम करते रहते हैं, और जो नर्व हमारे आँख, चेहरे, मुंह और नाक को कंट्रोल करती हैं, यह संदेश उन नर्व को मिल जाता है। मतलब कि यह मैसेज उन नर्व को मिल जाता है कि जब छींक आए तो हमारी आंखें बंद हो जाएं। तो यह मैसेज उन नर्व को मिल जाता है। तो इसी कारण इस मैसेज को मिलने की वजह से जब हमें छींक आती है तो हमारी आंखें ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। तो आई होप अब आप समझ गए होंगे कि हमारी आंखें क्यों बंद होती हैं। हमारे नर्व सिस्टम को मैसेज मिल जाता है, हमारे नर्व को मैसेज मिल जाता है, तो इसी की वजह से हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक करना है। कुछ भी पूछना तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय और थैंक यू।